सर्दी जुकाम से बचने के लिए आज बनाते हैं वो भी जिंजर ड्रॉप्स, वो भी सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स है। सबसे पहले हमने ले दिया है अदरक, इसका जूस बना लेंगे। उसके बाद हमने एक पैन पे डाल दिया है गुड़ और इसको थोड़ा-थोड़ा गलाने के बाद हमने इसमें अदरक का जूस डाल देना है। अदरक का जूस और गुड़ को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हमें इसका टेस्ट लेना है, जब ये पक जाएगा हमें ठंडे पानी में इसको 2-4 बूँद डालने हैं और इसको चेक करेंगे और ये कड़क हो गया तो एकदम ये रेडी है। उसके बाद हम एक प्लेट पे इसको शेप में दे देंगे टॉफ़ी का, आप किसी भी शेप पे बना सकते हैं। उसके बाद जो हमारे गुड़ की टॉफ़ी है वो चिपके ना, इसमें हम थोड़ा-सा कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद हमारी रेडी है जिंजर ड्रॉप। अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा और हमारी यूट्यूब चैनल पीटी वेजिटेबल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।